अगर आपको बार बार हिचकी लगती हो तो इससे काफ़ी परेशानी होती है। आदमी किसी महफिल में बैठा हो तो उससे शर्मिंदगी भी होती है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप पानी का एक बड़ा घूंट लेकर उसको थोड़ी देर मुंह में रखें और गहरी सांस लें, और इसी तरह से आप चीनी का एक चम्मच मुंह में डाल के उसे चबाएं तो इस इंशाअल्लाह से फ़ायदा हो जाएगा। इस सिलसिले में मेरी एक तफसीलन वीडियो पहले पब्लिश हो चुकी है, उसे भी ज़रूर देखें, जिसमें होम्योपैथिक मेडिसिन का तज़किरा किया गया है और इन सारी बातों से इंशाअल्लाह ये मसला हल हो जाएगा।